क्या आप सोच सकते हैं कि महाभारत के सबसे महान योद्धा कर्ण, जो अपने दानवीरता और वीरता के लिए जाने जाते हैं, उनके जीवन में एक ऐसी प्रेम कहानी भी थी जो कभी पूरी नहीं हो सकी। एक ऐसा प्रेम जो समाज की बेड़ियों में जकड़ कर रह गया। एक ऐसी राजकुमारी जिसने अपने प्यार के लिए सब कुछ त्याग दिया, लेकिन इतिहास के पन्नों में यह कहानी कहीं खो गई। यह कहानी है कर्ण और सुवर्णा की, एक प्रेम जो जन्मों तक अमर रहेगा लेकिन कभी मिल नहीं सका। चलिए इस कहानी की शुरुआत करते हैं। कर्ण जब अपने गुरु परशुराम के आदेश पर तीर्थ यात्रा कर रहे थे, तब वे अंगदीप नाम के एक छोटे राज्य पहुंचे। वहां की राजकुमारी सुवर्णा अपनी सुंदरता, बुद्धिमानी और शस्त्र विद्या में निपुणता के लिए प्रसिद्ध थी। जब कर्ण और सुवर्णा की पहली मुलाकात हुई तो दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए अजीब सा आकर्षण जागा। सुवर्णा को कर्ण की वीरता और उदारता ने मोहित कर लिया, जबकि कर्ण को सुवर्णा की बहादुरी और निडरता ने प्रभावित किया। धीरे धीरे दोनों के बीच प्रेम गहराने लगा, लेकिन नियति को कुछ और ही मंजूर था। जब सुवर्णा के पिता को उनके प्रेम के बारे में पता चला तो उन्होंने इस रिश्ते को सिरे से नकार दिया। उनके लिए कर्ण सिर्फ एक सारथी का पुत्र था, चाहे वह कितना भी महान योद्धा क्यों न हो। कर्ण भी जानते थे कि समाज की यह बेड़ियां कभी टूटेंगी नहीं। उन्होंने सुवर्णा से कहा, हमारा प्रेम सच्चा है, लेकिन इसे स्वीकार करने के लिए यह दुनिया तैयार नहीं है। मैं अपने सम्मान और कर्तव्य से बंधा हूं और हमें यह प्रेम यहीं रोकना होगा। सुवर्णा ने भी अपने प्रेम का बलिदान दे दिया। उसने प्रण लिया कि वह जीवन भर कर्ण से प्रेम करेगी, लेकिन किसी और से विवाह नहीं करेगी। उसने अपना जीवन भक्ति और जरूरतमंदों की सेवा में समर्पित कर दिया। जब महाभारत के युद्ध में कर्ण मृत्युशैया पर थे तो उनकी आंखों में सुवर्णा की यादें थीं। उन्होंने अंतिम बार आकाश की ओर देखा, शायद सुवर्णा को याद कर रहे थे। जब सुवर्णा को कर्ण की मृत्यु की खबर मिली तो उसने भी अपने प्राण त्याग दिए। यह कहानी बताती है कि सच्चा प्रेम केवल साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि त्याग और समर्पण का प्रतीक भी है। कर्ण और सुवर्णा का प्रेम भले ही अधूरा रह गया, लेकिन उनकी गाथा सदा के लिए अमर हो गई। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।